हेलो मेरे दोस्तों, आप सबको मैं दिखा रहा हूँ कि आरएमसी बैचिंग प्लांट एक एम्पू का मिक्सर को कैसे घुमाता है। आप सब देखिए मेरा टीएम लग गया है, माल लोड हो रहा है, माल मिक्सिंग हो रहा है। अब नीचे गिराएगा। मैं आपको बकेट दिखा रहा हूँ कि माल बकेट में कैसे डालते हैं। आप सब देखिए, माल बकेट में डाल चुका है।